नमस्ते दोस्तों, ब्रिलियंट बेबी राइम्स में आपका स्वागत है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। ये आवाज किसने की? तुमने। मैंने नहीं। अरे, मेरे पेट में रॉकेट है क्या? शायद किप के पेट में एलियन रॉकेट चालू हो गया। क्या? उसे बंद करो। पेट में रॉकेट नहीं है। कभी कभी हमारी सांस लेने वाली मांसपेशी अचानक सिकुड़ती है। वो मुझे डरा रही है। तुम भी करके दिखाओ। अब रॉकेट जाइन के पेट में है। हिक, हिक। हाँ? ये घर है या हिकअप बैंड? बच्चों, हिचकी अक्सर तब आती है जब हमारी सांस लेने वाली मांसपेशी अचानक सिकुड़ती है। हिक हिक हिक, पेट बोले क्लिक, सांस की मांसपेशी। हिचकी में भी साइंस छुपी है। हिक हिक, हंसो और मस्ती करो। ब्रिलियंट बेबी को लाइक करें। इसे शेयर करना ना भूलें। और सब्सक्राइब भी करें।